जैसे ही मौसम चेंज होता है, गर्मी आ रही है और सर्दी आ रही है, तो इसके साथ साथ बीमारियां भी आ रही हैं, जैसे कि नज़ला ज़ुकाम खांसी। ये बहुत आम हो जाता है। और नज़ला ज़ुकाम के लिए हम कुछ भी कर लें जल्दी आराम नहीं आता, लेकिन ये एक ऐसी चीज़ है जिससे आपको मिनटों में फ़र्क पड़ेगा। पीते जाएंगे और सुकून होता जाएगा, आपकी बंद नाक खुलनी शुरू हो जाएगी। अगर पानी बह रहा है आँख से नाक से तो फौरी बंद होना स्टार्ट हो जाएगा, और खांसी है तो खांसी से फौरी रिलीफ मिलेगा। नो साइड इफ़ेक्ट रेमेडी है, और ये सारी चीज़ें हमारे किचन से ही मिल जाएंगी, कुछ भी नहीं बाहर से लाना पड़ेगा। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो जी व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप भी बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और मज़े में होंगे। आज की रेमेडी बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है, बल्कि जादुई कहें तो कम नहीं होगा। फौरी फौरी असर रखती है, जैसे ही आप इस्तेमाल करते जाएंगे पीते जाएंगे वैसे ही आपको सुकून होता जाएगा। तो रेमेडी देखने से पहले चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करते स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक पैन में 1.5 कप पानी डालेंगे, और ये रेमेडी एक फ़र्द के लिए है। तो अगर ज़्यादा बनाना चाहें तो उसको क्वांटिटी डबल कर सकते हैं। 1.5 कप पानी का लिया है। 3 सब्ज़ इलायची ली हैं छोटी वाली, ये डाल देंगे। एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है, इसको तोड़कर डाल देंगे। 1 टीस्पून सौंफ ली है, ये भी हर घर में मौजूद होती है। अगर इनके फ़वाइद जानने हैं तो आप नेट से सर्च कर सकते हैं, अगर मैं बताऊंगी तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। ये 4 अदद लौंग लिए हैं, ये डाल देंगे, ये एंटीबैक्टीरियल होते हैं। साथ ही 1/2 इंच अदरक का टुकड़ा लिए है। तो ये सारी चीज़ें हमारे किचन में ही मौजूद होती हैं, कुछ भी नहीं लाना पड़ेगा। आधा इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, इसको छील कर काट कर डाल देंगे। बारीक बारीक टुकड़ों में काट लें या फिर कूट कर भी डाल सकते हैं। और अगली चीज़ है मलेठी। ये इस तरह की होती है लकड़ी के फॉर्म में, इसके फ़वाइद बेशुमार हैं। तो इसका टेस्ट भी, खुशबू बहुत ही ज़बरदस्त है और इसके फ़ायदे भी बहुत हैं। तो ये इस तरह की लकड़ी की होती है, ये देख सकते हैं। हमने क्या करना है, इसकी एक लकड़ी लेनी है। अगर घर में मौजूद नहीं है तो जस्ट 20 रुपये की आप ले आएँ, ये काफ़ी दिन चलेगी, बल्कि ख़त्म ही नहीं होगी। इसको हमने कूट लेना है, कूट कर डालेंगे इस तरीके से। बस यही चीज़ें चाहिए। अब हमने इसको चूल्हे पे रख लेना है और फ्लेम को ऑन कर देंगे। और देख सकते हैं माशाल्लाह से खूबसूरत कलर निकलना स्टार्ट भी हो चुका है। तो जैसे जैसे ये पकेगा इसका बड़ा ही बेहतरीन कलर आएगा और टेस्ट इतना लाजवाब होगा कि आपका जी चाहेगा कि यही कहवा पीता रहें। बहुत ही ज़बरदस्त खुशबूदार सा ये कहवा बनकर तैयार होता है। अच्छा जी, माशाल्लाह से कहवा पकना हमारा स्टार्ट हो चुका है। और हमने इसको कितना पकाना है जी, हमने इसको इतना पकाना है कि 1/2 कप पानी रिड्यूस हो जाए, सूख जाए। इससे क्या होगा, इसका असर बहुत, जो चीज़ें हमने डाली है इनका बहुत अच्छे से असर निकल आएगा। और माशाल्लाह इसका कलर चेक करें, देखकर दिल खुश हो जाए। बहुत ज़बरदस्त, जैसा सोने जैसा कलर है वैसे ही इसके फ़ायदे हैं। तो अगर आपको नज़ला है, ज़ुकाम है, खांसी है, नाक बह रही है, सर में दर्द है, तो फौरी फौरी रिलीफ मिलेगा इससे। ये बात मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि किसी भी दवाई से इतनी जल्दी फ़ायदा नहीं होगा जितनी जल्दी इस कहवे से होगा। माशाल्लाह से ज़बरदस्त सा कहवा हमारा तैयार है। अब इसको एक कप में सर्व करेंगे, और आगे चलकर क्या डालना है इसमें वो भी आपसे शेयर करूँगी। अच्छा जी, बेहतरीन सा कहवा हमारा तैयार है, और अब हम इसको एक खूबसूरत कप लेंगे और इसमें सर्व करेंगे। तो यहाँ जी एक स्ट्रेनर ले लेंगे और इसको छान कर डालेंगे। और माशाल्लाह माशाल्लाह खुशबू तो अभी से इतनी प्यारी है कि बच्चे बड़े सभी ही शौक़ से पियेंगे। इतनी ज़बरदस्त जायके वाला ये कहवा। और सबसे बड़ी बात, ये छोटे बच्चों को दे सकती हैं, बूढ़ों को दे सकती हैं, बड़ों को बना कर दें, खुद पिए, बहुत ही फ़ायदे हैं इस। अच्छा जी, मलेठी खुद मीठी होती है, ये थोड़ा मीठा है, मैं तो इसे ऐसे ही पीना पसंद करती हूँ, चीनी डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर फिर भी लगे कुछ लोग नहीं इसको फीका पीना पसंद करते, तो क्या करेंगे कि चीनी नहीं डालनी है आपने, 1 टीस्पून शहद का डालेंगे। शहद डालकर मिक्स कर लेंगे, और मिक्स करके आपने इसको छोटे छोटे सिप लेकर पीना है। आपको फौरी फौरी रिलीफ मिलेगा। जैसे जैसे पीते जाएंगे आपकी बंद नाक खुलना स्टार्ट हो जाएगी। नाक बह रही है तो बंद होना स्टार्ट हो जाएगी। खांसी है तो वो भी, गला ख़राब है, तो सारी चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता से उस एक कप से ही आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। 1 से 2 बार पियेंगे तो अगर आपको नज़ला ज़ुकाम खांसी है तो ख़त्म हो जाएगा। अच्छा जी, घर में किसी को अगर ऐसा मसला है तो आपने ट्राई लाजमी करना है, और ट्राई करने के बाद अपना फ़ीडबैक लाजमी दीजिएगा कि ये आपको रेमेडी कैसी लगी। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें अगर किया हुआ है तो। बहुत शुक्रिया। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।